Okay, so, good morning everyone. You know, today we are going to start a topic, types of migration. Also it is called streams of migration. What are the streams, what are the types in our country and out of country, this kind of migration could be seen. Migration is a prakar ke hote hain. You know, if I'm asking you what is the meaning of migration. So define it. Are you able to define it? Manvi Gangwar. Define it. Define it. Migration is the movement of people from one place to other with intention of settling permanently or temporarily at new location. Yes, very much. It is the movement of people from one place to another. A short definition. Migration is the movement of people from one place to another. Understand? Okay. So just we are going to start types of migration. Also it's called streams. Streams of migration. Streams of migration. You know, what kind of migration could be seen? So, a few factors pertaining to the internal migration within the country and international migration out of country and into the country from other countries are presented here. We will discuss first that is the internal migration. Internal migration and second one. External, you know, internal migration that is known in inland, it means interstate within the geographical boundary of the nation. Desh ki seemaon ke andar jitna bhi movement of the people from here and there, from one region to second region and one state to another state. This is known internal migration. But from one country to another country. And so many people, they came to India, either they could be refugee and in search of better job, also they settled in our country. And from India, so many people, they migrated to Australia, USA, Canada, Britain, Saudi Arabia. This is the external migration. Ye external migration kehlayega, right? So under the internal migration, four streams are identified. If we talk about internal migration, that is the four streams. So, what are the four streams in this internal migration? That is A. It means first. First is rural to rural. You know, rural to rural. It means gaon se gaon ki taraf, villages to villages. When a person migrates from a village to another village, that is called rural to rural migration. So many people, especially if we talk about the time of marriage, girls as a woman, they migrated from one village to another village where she got married. Jahan par shaadi ho jati hai girl ki, wahan par uska migration kaha jayega. You know, आप यहाँ पर समझ लीजिए कि शादी होने के बाद when a girl migrate to another place after got married, this is also known migration. इसको भी migration कहा जाएगा, but it is known internal migration. ये भी internal migration होता है. So mostly such kind of migration could be seen in the rural area. Rural area में ऐसी तरह का migration होता है. Second, B, rural to urban. B, rural to urban area. It means gaon se shahar ki taraf migration hota hai. Such kind of migration could be seen in our country in search of better English capacity, better living standard for the people, and better job. There are the major factors which support for internal migration from rural to urban area.
रूरल से अर्बन को जो सपोर्टिव फैक्टर होते हैं दैट इज द पुश फैक्टर, जो पुश करता है पुश टू पीपल फ्रॉम रूरल टू अर्बन एरिया इन सर्च ऑफ बेटर जॉब, बेटर फैसिलिटीज, बेटर लिविंग स्टैंडर्ड एंड बेटर एजुकेशन ऑल्सो. सो यू नो दैट इज द कॉमन फिनोमेना इन अवर कंट्री. मोस्ट ऑफ द पीपल दे आर माइग्रेटिंग दीज डेज फ्रॉम विलेज टू अर्बन एरिया सो दैट दे कैन लिव a very good standard of life along with they can give education, better education for their children. अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा दे सके, अच्छा जॉब मिल सके and better facilities in the urban areas rather than the villages. Okay. Third kind of stigma is identified, that is C, urban to urban. Okay. Urban to urban. अब आप सोच रहे हो कि शहरों से शहर में लोग क्यों जाते हैं जब ऑलरेडी दे आर लिविंग इन अर्बन एरिया, व्हाई दे शिफ्टेड टू अनदर वन, अनदर प्लेस, अनदर सिटी. जब एक व्यक्ति शहर में रहना है तो उसे दूसरे शहर में शिफ्ट क्यों होता है? सो मेनी रीजंस आर देयर व्हेन पीपल शिफ्ट वन सिटी टू अनदर सिटी, आइदर दे आर नॉट फीलिंग वेल, द एनवायरमेंट इज नॉट गुड वेयर एवर दे आर लिविंग in the current time, and also they shifted according to their job. Whenever a person who is the employee of the government and also who is transferred from one place to another for their job, servicemen log jab unka transfer ho jata hai wo apna ek shahar chhod kar ke dusre shahar mein jate hain, that is also known the part of external internal migration. तो शहरों से शहर में ट्रांसफर होते रहते हैं लोग, आइदर द ब्यूरोक्रेट्स, आईएएस, पीसीएस, सिविल सर्विसेज ऑफिसर एंड सो मेनी एम्प्लॉइज ऑफ बी ग्रेड, सी ग्रेड, दे आर ट्रांसफर्ड फ्रॉम वन सिटी टू अनदर सिटी, वन प्लेस टू अनदर सिटी, दैट इज आल्सो नोन द इंटरनल माइग्रेशन ऑफ द अर्बन टू अर्बन. तो शहर से शहर. वन मोर एग्जांपल, इफ यू आर लिविंग अ स्मार्ट सॉरी अ स्मॉल टाउन, एक छोटा शहर है, स्मॉल सिटी में रह रहे हैं, सर्टेनली जस्ट यू आर विलिंग टू शिफ्ट इन द मेगा सिटी, मिलियन सिटीज. आप पता लगा फरुखाबाद में रह रहे हैं एंड यू आर वेरी रिच पर्सन, योर बिजनेस इज गोइंग ऑन वेरी वेल इन द मेगा सिटी का द मिलियन सिटीज, कानपुर, आगरा, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई. सर्टेनली जस्ट योर विश वुड बी शिफ्टिंग फ्रॉम वन सिटी टू अनदर सिटी इन सर्च ऑफ बेटर फैसिलिटीज एंड बेटर एनवायरमेंट ऑफ द सिटी लाइक मुंबई. बहुत बड़े व्यक्ति हो जाएंगे, बड़े बिजनेसमैन हो जाएंगे, तो आपका मन करेगा चलते हैं मुंबई में शिफ्ट होते हैं, दिल्ली में शिफ्ट होते हैं, चेन्नई में शिफ्ट होते हैं, कोलकाता में शिफ्ट होते हैं, है ना? तो लोग छोटे शहर से बड़े शहर की तरफ शिफ्ट होने लगते हैं. एंड डी दैट इज एस्टीम अर्बन टू रूरल एरिया. अर्बन टू रूरल एरिया, इट इज वेरी surprised. Just you are thinking why the people are shifting from urban to rural area. This is a specific case and a specific condition. When people shift from urban to rural area, not in search of better job, but the situation is different. यहाँ पर situation different होती है. Either they purchase the property in rural area. They opened, they started a farm house. पता लगा उन्होंने बहुत सारी प्रॉपर्टी लैंड एरिया को परचेज किया है, सैकड़ों एकड़ भूमि को खरीद लिया है एंड देयर आफ्टर दे वांटेड टू शिफ्ट देयर टू स्टार्ट अ फार्म हाउस. एक फार्म हाउस खोलना चाहते हैं, प्लांटेशन फार्मिंग कर रहे हैं, लार्ज स्केल एग्रीकल्चर कर रहे हैं, कॉमर्शियल क्रॉप्स हो रहे हैं, कैश क्रॉप्स दे आर ग्रोइंग टू सेल इन द वर्ल्ड मार्केट. They are very big traders or merchants. This could be a reason, and so many other specific conditions. कुछ किसी के सामने special conditions होती है in search of a better environment, pure environment that is pollution free in the rural area rather than comparing to urban area. शहरों से जब हम तुलना करते हैं तो कहीं ना कहीं village area का जो environment होता है that is pure. पॉल्यूशन फ्री, जो पॉल्यूशन फ्री होता है प्योर होता है. ओके, सो दीज आर द फोर स्ट्रीम्स ऑफ इंटरनल माइग्रेशन. इंटरनल माइग्रेशन की फोर स्ट्रीम्स हैं.
In India during 2001, out of 315 million migrants, if this according to survey of 2001, 315 million migrants enumerated on the basis of last residence. It means according to the last residence where they were living before a first residence, and nowadays they are living a second residence. It means they shifted after leaving first place. तो पहले वो कहीं और रह रहे थे, बट एट द टाइम ऑफ एन्यूमरेशन जब उनकी गणना हो रही, काउंटिंग हो रही है, दे आर फाउंड टू शिफ्ट अनदर प्लेस. सच पीपल्स 315 मिलियन इन 2001. 98 मिलियन हैड चेंज्ड देयर प्लेस ऑफ रेजिडेंस, इन विच 98 पर्संस दे चेंज्ड देयर प्लेस ऑफ रेजिडेंस इन द लास्ट 10 ईयर. तो 98 मिलियन से वो लोग पाए गए those changed their place of residence last 10 year, पिछले 10 वर्षों में जिन्होंने अपना residence को बदल दिया है, residence को change कर दिया है. out of these, और इनमें से 81 million were intra-state migrant. 81 million वो लोग पाए गए, only those shifted internal state boundary, एक state boundary के अंदर shift हुए. Only they changed rural to urban area, urban to urban area, urban to rural area, rural to rural area. So such kind of migration, that is intra-state, within a state boundary. For example, just you are living in Uttar Pradesh nowadays, and you shift from Farukhabad to Kanpur, Farukhabad to Agra. This is intra-state. आप अपने state के अंदर migrate हो रहे हैं, तो इस तरह के data मिले हैं internal migration में. This the stream was dominated by female migrants. Such kind of migration dominated by female migration. Very interesting fact. Internal migration की जब बात करते हैं, mostly it could be seen intra-state migration. You know, intra-state migration. It is dominated by female. इंट्रास्टेट माइग्रेशन इज डोमिनेटेड बाय फीमेल. सबसे ज्यादा जो इंट्रास्टेट माइग्रेशन होता है विद इन अ स्टेट, एक स्टेट के अंदर, दैट इज फाउंड मोस्ट ऑफ द फीमेल. दे चेंज देयर प्लेस, वन प्लेस टू अनदर, वन प्लेस टू अनदर प्लेस, वन प्लेस टू सिटी, प्लेस टू अर्बन एरिया एंड अर्बन टू अर्बन एरिया. आइदर दे गॉट मैरिड and in search of better job, in search of better living standard. Okay, so most of these were migrants related to marriage. और इन्हें सबसे ज़्यादा जो migration देखा गया, very interesting, it means got married. You know very well, after marriage, girl leave the home of their parent and shifted to another home. Okay, so ये भी एक migration कहा जाता है. Census 2000, okay. Move further, the distribution of male and female migration in different stream of intra-state or inter-state migration is presented in figure 2.1 and 2.1b. You can see the figure, that is the graph, bar graph. In 2.1a, it is showing intra-state migration by place of last residence, indicating migration streams during 0 to 9 years. According to survey 2001, you can see rural to rural area, you can see a highest bar, it is showing the migration of female. So how much difference between male and female migration? आप देखिए कि जब हम देख रहे हैं कि migration में कितना बड़ा difference पाया गया है male और female के बीच में. And second one, second bar, just it is showing rural to urban area also a female migrated more than male person, and urban to rural area female migrated more than male person, and fourth graph, fourth bar, urban to urban area also female migrated more than male. अब देखिए चारों में four streams are there. Just it is showing intra-state migration. The girls or female migrated more than the male people. Another bar graph, that is the inter-state
जब हम स्टेट को चेंज करते हैं, वन टू अनदर स्टेट को शिफ्ट होते हैं, हियर द सिचुएशन रूरल टू रूरल एरिया फीमेल्स आर माइग्रेटेड मोर देन मेल, यहाँ पर भी रूरल टू रूरल में इंटर स्टेट, जब स्टेट चेंज होता है तो फीमेल का माइग्रेशन ज्यादा मिला है. सेकेंड बार दैट इज शोइंग रूरल टू अर्बन एरिया हियर मेल पर्सन्स माइग्रेटेड मोर देन फीमेल, यहाँ पर जरूर थोड़ा रिवर्स सिचुएशन है, मेल पर्सन ज्यादा शिफ्ट हुए हैं रूरल टू अर्बन एरिया. व्हाट इज द रीजन फॉर दैट? ओनली रीजन फॉर दैट यू नो दैट इज द जनरल फिनोमेनन इन अवर उत्तर प्रदेश एंड ईस्टर्न स्टेट्स, मोस्ट ऑफ द मेल पर्सन दिस शिफ्टेड एनसीआर रीजन हरियाणा पंजाब राजस्थान गुजरात इन सर्च ऑफ बेटर जॉब विदाउट फैमिली. आपने देखा होगा बिना फैमिली के लोग माइग्रेट हो जाते हैं इन सर्च ऑफ बेटर जॉब. दे शिफ्टेड टू हरियाणा स्टेट, दे शिफ्टेड टू गुजरात, दे शिफ्टेड टू पंजाब एंड दिल्ली. तो वहां पर हम फैमिली को लेकर के नहीं जाते हैं, फैमिली घर पे छोड़ जाते हैं और मेल पर्संस माइग्रेटेड टू दीज स्टेट्स. सो दैट इज द फिनोमेना इन अवर इंडिया रिलेटेड टू इंटर स्टेट व्हेन वी लीव अवर स्टेट एंड शिफ्टेड टू अनदर स्टेट. जब अपना स्टेट छोड़ करके हम दूसरे स्टेट में शिफ्ट हो जाते हैं तो यहाँ पर मेल पर्सन की संख्या ज्यादा है मोर देन फीमेल. थर्ड इज स्वाइंग अर्बन टू रूरल एरिया दैट इज इक्वल फॉर मेल एंड फीमेल. अर्बन से रूरल एरिया में जो शिफ्टिंग है इंटर स्टेट दैट इज इक्वल फॉर बोथ मेल और फीमेल. एंड फोर्थ ग्राफ दैट इज स्वाइंग अर्बन टू अर्बन एरिया अ लिटिल मोर देन मेल पर्सन. सो फीमेल माइग्रेटेड अ लिटिल मोर देन मेल पर्सन, यहाँ पर फीमेल की संख्या थोड़ी सी ज्यादा है. ओके, सो इट इज क्लियरली एविडेंट दैट फीमेल्स प्रीडोमिनेट द स्कीम ऑफ शॉर्ट डिस्टेंस रूरल टू रूरल माइग्रेशन इन बोथ टाइप ऑफ माइग्रेशन. यू नो इफ वी ऑब्जर्व बाय सीइंग दीज टू ग्राफ वी फाउंड दैट मोस्ट ऑफ द फीमेल पर्सन दे माइग्रेटेड मोर देन द मेल पर्सन आइदर रूरल टू रूरल एंड अर्बन टू अर्बन और बोथ सिचुएशन इंट्रा स्टेट माइग्रेशन एंड इंटर स्टेट माइग्रेशन. इंटर स्टेट माइग्रेशन में भी फीमेल की संख्या ज्यादा है, इंटर स्टेट माइग्रेशन में भी फीमेल की संख्या ज्यादा है. कॉन्ट्रेरी ऑफ दिस मेल प्रीडोमिनेट द रूरल टू अर्बन एरिया स्कीम इज इंटर स्टेट माइग्रेशन ड्यू टू द इकोनॉमिक रीजन ओनली दैट इज द इकोनॉमिक रीजन फाइनेंशियल रीजन इन सर्च ऑफ बेटर जॉब मेल पीपल मेल पर्सन दे माइग्रेटेड फ्रॉम वन टू अनदर स्टेट इन सर्च ऑफ बेटर जॉब. दैट इज द ट्रेंड ऑफ माइग्रेशन इन अवर कंट्री. मूव फर्दर नेक्स्ट, अपार्ट फ्रॉम दीज स्ट्रीम ऑफ इंटरनल माइग्रेशन व्हाट इज द स्ट्रीम, दीज आर फोर स्ट्रीम यू स्टडीड राइट नाउ फ्रॉम इंटरनल माइग्रेशन. इंडिया ऑल्सो एक्सपीरियंसेस इमाइग्रेशन फ्रॉम एंड इमाइग्रेशन टू द नेबरिंग कंट्रीज. ओके, सो बोथ टाइप ऑफ माइग्रेशन आइदर वी टॉक अबाउट द इमाइग्रेशन और इमाइग्रेशन टू द नेबरिंग कंट्रीज. टेबल 2.1 प्रेजेंट द डिटेल ऑफ माइग्रेशन फ्रॉम नेबरिंग कंट्रीज. इट मीन्स हाउ मेनी पीपल दे माइग्रेटेड टू इंडिया फ्रॉम द नेबरिंग कंट्री आइदर श्रीलंका मालदीव म्यांमार पाकिस्तान अफगानिस्तान भूटान चाइना. दीज आर द कंट्री मोस्ट ऑफ द पीपल मिलियंस ऑफ पीपल माइग्रेटेड टू इंडिया इन सर्च ऑफ बेटर जॉब और टू गेट एजुकेशन और बेटर एजुकेशन फैसिलिटी. अकॉर्डिंग टू सेंसस 2001 ओके has recorded that more than 5 million persons have migrated to India. More than 5 million people migrated to India. Why? From other countries, out of these 96% came from the neighboring countries. Out of 5 million people, it's 96% migrated to India from the neighboring countries like Bangladesh, 3 million alone. So 3 million alone Bangladesh. You know,
कितनी बड़ी संख्या में बांग्लादेश हमारे देश में शिफ्ट हुए हैं? अराउंड 3 मिलियन आउट ऑफ 5 मिलियन, 5 मिलियन में से 3 मिलियन लोग बांग्लादेशी हमारे देश में आए हैं, एंड फॉलोड बाई पाकिस्तान 0.9 मिलियन, देयर आफ्टर पाकिस्तान ऑल्सो सो मेनी पीपल माइग्रेटेड और शिफ्टेड इन अवर कंट्री इंडिया, दैट इज द डाटा 0.9 मिलियन, ऑल्सो फ्रॉम नेपाल 0.5 मिलियन, नेपाल से भी हमारे देश में लोग आए हैं, इंक्लूडेड इन दिस आर 0.16 मिलियन रिफ्यूजीज फ्रॉम तिब्बत, 0.16% रिफ्यूजीज केम टू इंडिया फ्रॉम तिब्बत, एंड दीज आर ऑल्सो नोन रिफ्यूजीज, ये रिफ्यूजीज हैं, दे सेटल्ड इन अवर कंट्री इंडिया, एंड श्रीलंका, बांग्लादेश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ईरान एंड म्यांमार, all these countries just they were refugees shifting to India in the situation of they didn't get any shelter of their native country, and also the different situation of the sufferings or the troubles before them in their native country, they shifted to India just like a refugee. There was no objective to get job or education, उनका कोई भी ऑब्जेक्टिव जॉब पाना नहीं था, एजुकेशन नहीं था, यू नो रिफ्यूजी, डू यू नो रिफ्यूजी स्टूडेंट, आप जानते हैं रिफ्यूजी क्या होता है? दिव्यांशी द्विवेदी, दिव्यांशी आर यू हियरिंग मी? ओके, आई एम आस्किंग टू वंशिका द्विवेदी, डू यू नो अबाउट रिफ्यूजीज? वंशिका, ओके टेल मी व्हाट अबाउट रिफ्यूजीज, रिफ्यूजी किसको कहते हैं? हु इज फोर्स्ड टू क्रॉस बाउंड्रीज कंट्रीज, रिफ्यूजी, रिफ्यूजी पर्संस आर दोज are suffered from their native country regarding their living standard, their troubles, their sufferings, their grievances. They are not facilitated by the government. They are humiliated by the government and another society on the basis of caste, community, religion, and the discrimination of skin color, races of human. So many kinds of discrimination. When they are suffered in this situation, just they wanted to leave their country and shifted to another country. Actually, they have no property. They have no business. They are the poor people, weaker section, landless persons. उनके पास अपनी property नहीं होती है, उनका business नहीं होता, उनके houses नहीं होते हैं, poor people होते हैं, and also they are suffering from different kind of situation, they are humiliated situation and they have so many grievances, unke bahut sare dukhe hote hain, bahut sari pareshaniyan hoti hain, aur unka wahan par jab living standard, it means they are not able to survive his her life, jab apna wahan jeevan survive nahi kar pate hain, just they wanted and they getting to shift another country just like a refugee. Okay, so as far as immigration from India, ab hum immigration ki baat karte hain, so first tell me what is the difference between immigration and immigration, tell me Divyanshi Dwivedi, do you know immigration and immigration, dono mein difference kya hai? Divyanshi bataiye jaldi se. अदिति मिश्रा, स्वयं शुक्ला, जल्दी बताइए, यू आर वेस्टिंग योर टाइम, आप लोग टाइम क्यों लेते हैं? इफ यू नो देन सर्टेनली यू शुड रिप्लाई, अदरवाइज यू कैन से आई डोंट नो. स्वयं शुक्ला, अक्सा जाकिर, अक्सा जाकिर, यस सर, tell me what is the difference between immigration and immigration.
and immigration is the action of coming permanently in foreign country. It is you are not clear. Mandi Ganga. You can define difference between immigration and immigration. इन दोनों वर्ड में क्या डिफरेंस है? मानवी गंगा ओके पीपल फ्रॉम सेल्फ कंट्री टू अनदर कंट्री जस्ट यू आर द सिटीजन ऑफ इंडिया एंड इफ यू शिफ्टेड टू पाकिस्तान अमेरिका चाइना जापान ऑस्ट्रेलिया कनाडा दैट इज ई माइग्रेशन हमारे देश से लोग दूसरे देश में जाते हैं दैट इज ई माइग्रेशन एंड इमाइग्रेशन मीन्स व्हेन द पीपल फ्रॉम नेबरिंग कंट्री द पीपल फ्रॉम फॉरेन कंट्री कम टू माई कंट्री जब दुनिया के देशों से हमारे देश में लोग आते हैं दैट इज नॉन ई माइग्रेशन तो इमाइग्रेशन और इमाइग्रेशन में ये डिफरेंस है कंफ्यूज मत होइए इमाइग्रेशन जब हमारे देश से लोग बाहर जाते हैं इमाइग्रेशन जब दुनिया के देशों से लोग हमारे देश में आते हैं दैट इज द डिफरेंस ओके सो इट इज एस्टिमेटेड दैट देयर आर अराउंड 20 मिलियन पीपल ऑफ इंडिया इंडियन डायस्पोरा स्प्रेड अक्रॉस 110 कंट्रीज डायस्पोरा दैट इज द प्रवास माइग्रेंट आउट माइग्रेंट अगर हम आउट माइग्रेंट की बात करते हैं फ्रॉम इंडिया 20 मिलियन पीपल इज स्प्रेड अक्रॉस 110 कंट्रीज आप सोचिए पूरी दुनिया में हमारे देश से लोग हैं दुनिया के 110 कंट्रीज में हाउ मेनी पीपल दे माइग्रेटेड फ्रॉम इंडिया 20 मिलियन आप सोचिए इतनी बड़ी संख्या में आपके देश से दुनिया के देशों में लोग शिफ्ट हो चुके हैं In search of better job, to get higher education, and to spread to install business. So these are the reasons from India, they shifted to another countries, well developed countries for business or earning money. Okay, move further. Next, we will study spatial variation in migration. Spatial variation, it means local level पर स्थानिक जो migration होता है उसमें किस तरह से वेरिएशन इट कुड बी सीन अ वेरिएशन इन माइग्रेशन सो सम ऑफ अ स्टेट लाइक महाराष्ट्र इफ वी टॉक अबाउट सम ऑफ द स्टेट्स ऑफ इंडिया लाइक महाराष्ट्र दिल्ली गुजरात एंड हरियाणा अट्रैक्ट माइग्रेंट फ्रॉम अदर स्टेट्स सच एज उत्तर प्रदेश बिहार यू नो दीज आर टू स्टेट्स ऑफ इंडिया उत्तर प्रदेश एंड बिहार मोस्ट ऑफ द अनएम्प्लॉयमेंट कुड बी सीन इन दीज टू स्टेट्स ऑफ इंडिया बिहार एंड उत्तर प्रदेश एंड महाराष्ट्र गुजरात दिल्ली हरियाणा दीज स्टेट अट्रैक्ट द पीपल टू गेट जॉब फ्रॉम बिहार एंड उत्तर प्रदेश एंड अदर ईस्टर्न स्टेट ऑफ इंडिया तो ये वो स्टेट है महाराष्ट्र गुजरात दिल्ली हरियाणा मोस्ट ऑफ द पीपल शिफ्टेड फ्रॉम उत्तर प्रदेश एंड बिहार इन सर्च ऑफ बेटर जॉब बिकॉज ऑफ यू महाराष्ट्र हरियाणा दिल्ली गुजरात मोस्ट ऑफ द बिजनेस और द इंडस्ट्रियल बेल्ट कुड बी सीन इन दीज स्टेट ऑफ इंडिया यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा बिजनेस मिलेगा इंडस्ट्री मिलेगी इट मीन्स कंसंट्रेशन ऑफ इंडस्ट्री सो मोस्ट ऑफ द पीपल एंड मैनी पीपल दे शिफ्टेड टू दीज स्टेट इन सर्च ऑफ बेटर जॉब एंड टू अर्न मनी एंड महाराष्ट्र ऑक्यूपाइड फर्स्ट प्लेस इन द लिस्ट विद 2.3 मिलियन नेट इन माइग्रेंट्स अगर सबसे ज्यादा माइग्रेंट हुआ है दैट इज द स्टेट महाराष्ट्र महाराष्ट्र में लोग बहुत ज्यादा जाते हैं आइदर फ्रॉम एनी स्टेट ऑफ इंडिया ईस्टर्न स्टेट्स नॉर्थ इंडियन स्टेट्स एंड साउथ इंडियन स्टेट्स तो महाराष्ट्र एक ऐसा स्टेट है जहाँ पर बहुत ज्यादा माइग्रेंट्स पहुँचते हैं इन सर्च ऑफ बेटर जॉब एंड फॉलोइंग बाई दिल्ली देन दिल्ली गुजरात एंड हरियाणा ऑल्सो ऑन द अदर हैंड उत्तर प्रदेश स्टेट विच हैड द लार्जेस्ट नंबर ऑफ नेट आउट माइग्रेंट फ्रॉम द स्टेट उत्तर प्रदेश एक ऐसा स्टेट है वेयर इट इज ऑब्जर्व नंबर ऑफ लार्जेस्ट आउट माइग्रेंट्स कुड बी सीन वो स्टेट हमारा उत्तर प्रदेश है
जहां से सबसे ज्यादा लोग आउट माइग्रेट करते हैं, इट मींस यहां से सबसे ज्यादा लोग जाते हैं इन सर्च ऑफ बेटर जॉब टू दिल्ली, गुजरात, हरियाणा एंड महाराष्ट्र। आप सोचिए कि वो स्टेट उत्तर प्रदेश से जहां से सबसे ज्यादा लोग अपना स्टेट छोड़ करके शिफ्ट टू अनदर स्टेट लाइक गुजरात, हरियाणा, दिल्ली एंड महाराष्ट्र। मूव फर्दर अमंग द अर्बन एग्लोमरेशन, ऑलरेडी आई टोल्ड अबाउट द एग्लोमरेशन, व्हाट इज एग्लोमरेशन? सो सम ऑफ द स्टूडेंट दे आर नॉट रिप्लाइंग, आर यू हियरिंग मी? दिव्यांशी द्विवेदी, स्वयं सुगला, बताओ बेटा, जल्दी बताओ, आप लोग टाइम बहुत लेते हैं, यू शुड रिप्लाई इमीडिएटली। आप मेरी आवाज को सुन रहे हैं? आर यू एबल टू लिसन मी? बेटा इतनी देर में रिप्लाई क्यों आता है? दैट इज वेरी लॉन्ग, वेरी बैड। हम इतनी देर आपसे चिल्लाते रह जाते हैं और आप इतनी देर बाद बोलते हैं, आपको तुरंत रिप्लाई देना चाहिए। मैं ये पूछ रहा हूं, डू नो अबाउट एग्लोमरेशन? एग्लोमरेशन क्या होता है? किसका कलेक्शन? एग्लोमरेशन रेफर द कंसंट्रेशन ऑफ इंडस्ट्री इन ए सर्टेन स्पेसिफिक पॉइंट ऑफ प्लेस, स्पेसिफिक पॉइंट ऑफ इंडस्ट्री। इंडस्ट्रियल रीजन में एग्लोमरेशन वो पॉइंट होता है वेयर अ लार्ज इंडस्ट्री दैट इज द मेन इंडस्ट्री और द मेन फैक्ट्री इज सराउंडेड बाय अ स्मॉल फैक्ट्री विच आर द सप्लायर टू द लार्ज इंडस्ट्री। एक बहुत बड़ी फैक्ट्री होती है, ओके, आई वांट टू एक्सप्लेन दिस। फॉर एग्जांपल this is a large factory, large is the main point of industry, and so many small industries that are installed around the main industry. Iske charon taraf bahut sari companies hain, and these surrounding industries are supplier of raw material to the main industries. Ye main industry ko supply deti hain, and they are well connected to each other in the matter of finance, technology, machines, labors and other assistance. It means that is the main industry of the heavy industries which assemble a final product in the form of like, for example, car, bike, and this industry assists to these industries for finance and technology. So this is the concentration of industry is known agglomeration. Isko agglomeration kaha jata hai. It is clear? UA, Greater Mumbai received the higher number of migrants. अगर हम ग्रेटर मुंबई की बात करते हैं, एग्लोमरेशन पॉइंट ऑफ मुंबई, मुंबई में एक एग्लोमरेट पॉइंट है, एग्लोमरेशन पॉइंट है, दैट इज नॉन ग्रेटर मुंबई, इट इज द पॉइंट रिसीव्ड द हायर नंबर ऑफ माइग्रेंट्स। यहाँ पर सबसे ज्यादा माइग्रेंट्स पीपल पहुंचते हैं इंट्रा स्टेट। इंट्रा स्टेट मीन्स उसी स्टेट के। ओके स्टूडेंट, थैंक यू सो मच, हैव अ नाइस डे।